भाई देख सकते हैं अभी सारे कबूतर। वीडियो कैसी लग रही है कमेंट में बताएं भाई, और चैनल के लिए सब्सक्राइब करें भाई। ये एक जंगली कबूतर लेकर आया हूँ भाई, इसका पर खराब है भाई। कमेंट में बताएं भाई, इसको रखें या फिर इसे भगा दें, मतलब कि इस पर उड़ा नहीं जाता है भाई। कमेंट में एक बार ज़रूर से बताएं और चैनल के लिए सब्सक्राइब कर लें भाई सारे के सारे भाई। और कबूतर कैसे लग रहे हैं कमेंट में बताएं भाई। और 200 सब्सक्राइब होने पर भाई कबूतर गिफ्ट मिलेगा भाई। जिस भाई को गिफ्ट का मौका चाहिए भाई, तो वो एक बार चैनल के लिए सब्सक्राइब ज़रूर से कर ले।